Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Wa nasallimu ala rasulih karim amma ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa sallama rasulun nabiyul aminul mabiyul karim. Wa nahnu ala zalika laminash shahidin wa shahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Azizan Millati Islamiyah, aap dekh rahe hain aaj hamare is nayi log pe aur ye shahar Rasoolullah Zindagi Mufti Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Dama Zillah Nurani Tashreef Farma Digar Aime Kiram Bhi Tashreef Farma Main Inhi Duaon Ka Sahara Lete Hue Waliye Kamil Hazrat Allama Shah Abdul Hamid Farooqi Faridi Panipati Rehmatullah Alaihi Islam Ki Barakah Mein उनके हवाले से कुछ बातें आपके गोशे गुजार करूंगा, आपकी समाधों तक पहुंचाऊंगा। लेकिन आइए उससे पहले जी लगाकर अकीदत और मोहब्बत के साथ मदनी ताजदार दोनों आलम के मालिक व मुहताम अनीसे बेकसाम चारा सासे दर्दबंदा रूहे कायनात फखरे मौजूदा बंदे खजाने आराम फरमाने वाले आका व मौला दरबार नाथेदार حضور حضرت مصطفیٰ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس سلام میں جی لگا کر آواز بلند و شریف کا نذرانہ پیش کریں اللہم صلی اللہ سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم حضور قطب بنارس کی یاد میں ان کی بارگاہ میں خراج عقیدہ پیش کرنے کے لیے جس طرح آج ہم بنگلور کی سرزمین پہ حاضر رہے ہیں ہم آج ہی کی وہ مقدس تاریخ ہے بنارس کے اندر بھی آپ کی بارگاہ میں خراج عقیدہ پیش کرنے کے لیے عظیم الشان پیمانے پہ اس کا انتظام کیا جاتا ہے آپ یہ مبارکباد ہیں آپ تمامی احباب اور خصوصاً انجمن رضائے حریف جو جن کا ارکان منتصبین اور افراد جنہوں نے ایک ولی کامل کی بارگاہ میں خراج پیش کرنے کے لیے آپ سب کو حاضری کی توفیق عطا فرمائی اور ایک موقع ہم کو عنایت کیا حضور قطب بنارس کا تعلق یوں تو پانی پت کی سرزمین سے ہے اور پانی پت وہ ایسا عظیم زرخیز علاقہ جو علم و ادب کا گہوارہ رہا فن کرم کے معاملے میں اس کا سرچشمہ رہا ہے اور آج بھی بڑے بڑے اولیاء کرام پانی پت کی سرزمین پہ آرام فرما ہے اسی سرزمین سے تعلق ہے حضور قطب بنارس الشاہ مولانا عبدالحبیب فاروقی فریدی رحمۃ اللہ علیہ کا آپ فریدی النسل ہیں چونکہ اللہ کے ولی حضور فرید الدین گنجی شکر علیہ رحمت و رضوان کی اولاد سے آپ ہیں اور بابا فرید گنجی شکر علیہ رحمت و رضوان یہ فاروق النسل ہیں فاروق النسل ہیں اس لیے آپ کو حضور قطب بنارس کو علامہ شاہ عبدالحمید علیہ رحمہ کو فارودی بھی کہتے ہیں فریدی بھی کہتے ہیں عزیزان ملت اسلامیہ حضور قطب بنارس علیہ رحمت و رضوان
पानीपत की सरजमीन पे एक लंबा जमाना गुजरा और वहां के इलाकों में आपका बड़ा शोहरा था। एक मरतबा शाह अली हुसैन रहमतुल्लाह तआला अलैह जो न सिर्फ एक वली थे, बड़े ही अजीम आलिम थे, बड़े अजीम बुजुर्ग थे। शाह अली हुसैन रहमतुल्लाह तआला अलैह शाहे विलायत के आस्ताने पे हाजिर हैं और शाहे विलायत कौन है? जिसे जमाना ख्वाजा शमसुद्दीन पानीपति तुर्क पानीपति रहमतुल्लाह के नाम से जानता और पहचानता है, उनके आस्ताने पे आप हाजिर हैं। लोगों का इज्तिहाम है, भीड़ भाड़ है, कोई तकरीर चल रही है, शाहे विलायत के आस्ताने पे एक वली हाजिर है। लोगों की जब भीड़ भाड़ देखा, इज्तिहाम देखा, एक तकरीर चल रही है, तकरीर के खत्म होने के बाद मजलिस के इख्तिताम पे लोग बैठे हुए हैं, लंगरे आम चल रहा है, सारे लोगों के पास खाना तकसीम हो रहा है, मुंतजमीन खाना तकसीम कर रहे हैं। शाह-ए-विलायत के आस्ताने पे शाह अली हुसैन रहमतुल्लाह तआला अलैह भी हाजिर है, अपने माथे की निगाहों से देख रहे हैं। लोग लंगरे आम में लगे हुए हैं, तकसीम हो रहा है लंगरे आम, कतार में खड़े हुए हैं, एक एक रोटी और दो दो बोटी सबके सामने जा रही है, सारे लोग तनाउन कर रहे हैं। उस माहौल में शाह अली हुसैन रहमतुल्लाह तआला अलैह अपने माथे की निगाहों से देखा, आलम ख्वाब में देख रहे हैं कि मैं हुजूर शाह विलायत के आस्ताने पे हाजिर हूँ, जहाँ एक तकरीब खत्म हुई, लोगों का इज्तिहाम है, अकीदतमंदों का मुरीदीन का हुजूम है, सब लोगों के सामने एक एक रोटी दो दो बोटी जा रही है, सारे लोग तनाउन कर रहे हैं, मगर जब मेरी बारी आती है, मेरा मौका आता है, तो हुजूर शाह विलायत ने ख्वाजा शमसुद्दीन पानीपति तुर्क पानीपति अलैहिर रहमान आलम खाम में मुंतजमीन से कहते हैं, इरशाद फरमाते हैं कि ये शाह अली हुसैन के को एक रोटी और दो रोटी ही नहीं देगा, बल्कि दो रोटी और चार रोटी ही नहीं इनायत करो, एक इनका अपना हिस्सा है और इनके एक आने वाले मेहमान का हिस्सा है। हुजूर शाह अली हुसैन को अभी पता नहीं है मुझे क्यों दिया जा रहा है, मेरे पास कौन आने वाला है, किस मेहमान की आमद होने वाली है। अजीजा ने मिलते आप इस्लामिया आलम खाम में एक अल्लाह वाला ये देख रहा है, एक अल्लाह वाले की रहनुमाई हासिल है, एक वली की खुद एक वली के आस्ताने पे हाजिर है। ख्वाजा शमसुद्दीन तुर्क पानीपति अलैहिर रहमान आलम खाम में मुंतजमीन से कह रहे हैं, इनको एक अपना हिस्सा इनका अता करो, इनके पास एक मेहमान भी आने वाले हैं, इसलिए इनको दो रोटी और चार रोटी इनायत की जाए, अता कर दी गई। मगर मुसलमानों बता दिया गया आलम खाम में खाम की तशवीश है, आखिर इसकी ताबीर क्या होगी, कौन मेरे पास मेहमान आने वाला है, वो कौन सी बात होगी, वो कौन आलिम फाजिल होगा। अल्लाह अकबर, कुतबे बनारस की पेशन गोई की जा रही है, अभी बचपन का जमाना है, अल्लाह अकबर, नन्ही सी उम्र है मुसलमानों, हुजूर कुतबे बनारस की, हुजूर कुतबे बनारस का बचपन का जमाना है, और वो पानीपत की सरजमी जो हिंदू अदब का मेहमान मानी जा रही है, फन तजवीद और कहत के मामले में सरचश्मा मारा जा रहा है। अल्लाह अकबर, जब आलम खाम से बेदार होते हैं उस दिन उसके बाद एक खातून आती है, उनके हाथ में दो बच्चे थे, एक बच्चे का नाम ये भी हुजूर कुतुबे बनारस है अल्लामा शाह अब्दुल हमीद रहीम रहमा है, उनको लेकर वो खातून आपकी बारगाह में पहुंचती है और ये अरीजा पेश करती है, ऐ अल्लाह के वली, ऐ शाह अली हुसैन रहमतुल्लाह तआला ने ये बच्चा आपकी खिदमत में मैं पेश करती हूँ, इसे अपनी खिदमत में कबूल कर ले, अपनी गुलामी में ले ले, जिस तरह इनके वालिदे मोहतरम को आपने विलायत का दाइसदार बनाया है, रूहानियत का सरचश्मा बनाया है, एक अजीम आलिम बनाकर भेजा था, उसी तरह ये वही का बच्चा है, अब्दुल हमीद नाम है, इसे आप अपनी खिदमत में ले ले, अपनी गुलामी में कबूल करें, इसे भी विलायत का दाइसदार बना दीजिए, रूहानियत का सरचश्मा बना दीजिए, आलिम फाजिल बना दीजिए। वो खातून ये कह के जाना चाहती है, अल्लाह अकबर, शाह अली हुसैन रहमतुल्लाह तआला ने जो शाह विलायत के आस्ताने पे आलम खाम में आपको पेशन गोई कर दी गई थी, ये बशारत दे दी गई थी, इनकार ना कर सके, उस बच्चे को अपनी खिदमत में ले लेते हैं,
ملت اسلامی فقط صرف 7 سال کی عمر گوارا کا مگر ایک ولی کی خدمت حاصل ہے, ان کی غلام ان کی غلامی میں پروان چڑھ رہے ہیں, زیور علم سے آراستہ ہو رہے ہیں, اور وہ اللہ مانا شاہ علی حسین رحمت اللہ تعالیٰ لے لے اپنی خدمت میں لینے کے بعد فقط 7 سال کی عمر میں ایک بہترین عظیم قاری بنا دیا. آپ حفظ قرآن آپ بن گئے ہیں اسی پانی پت کی سرزمین پہ. جب آپ کا شہرا ہوتا ہے کہ علامہ مولانا عبدالحمید علیہ الرحمہ کا یہ عالم ہے, اللہ اکبر, جو آئندہ صدر زمانے آئندہ میں وقت کے دھنو پڑنے والے ہیں, عظیم عالی کو بھاری پڑنے والے ہیں, 7 سال کی عمر میں اطراف و جوانی سے لوگ آتے, عقیدت مندوں کا ہجوم آتا, پانی پت کی سرزمین سے لوگ شاہ علی حسین کی خدمت میں پہنچتے اور یہ عریضہ پیش کرتے, اے اللہ کے ولی شاہ علی حسین اس بچے کو ہمیں عطا کیجیے, ہمیں دے دیجیے, رمضان شریف کا مقدس مہینہ آ رہا ہے, رمضان شریف جیسے مقدس مہینے کی آمد آمد ہونے والی ہے, ہم اس بچے کو لے جا رہے ہیں, ان سے دعا بھی سنیں گے, ان کے پیچھے نمازیں دعا بھی ادا کریں گے. شاہ علی حسین رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں یہ بچہ تو ابھی نامعلوم ہے, اس کے پیچھے نمازیں تراوی نہیں ہوگی, لیکن لوگ سکھ کرتے اصرار کرتے نہیں, اس بچے کو ہمارے حوالے کیا جائے, اس کی ابتدا میں ہم نماز ادا کریں گے, نماز تراویح پڑھیں گے, قرآن کی سماعت کریں گے. اللہ اکبر. علامہ شاہ علی حسین رحمۃ اللہ تعالی نے علامہ عبدالحمید کو ان کے حوالے کر دے, لوگ بڑی خوشی خوشی مسرت و شادمانی کے ساتھ علامہ عبدالحمید کو اپنے ساتھ لے جاتے, نماز تراویح پڑھتے. 7 سال کی عمر مبارکہ ہے مگر پڑھنے کا عجیب انداز انداز ہے, ایک ان کا اپنا نیارا انداز تھا, انوکھا انداز تھا. اس عمر کے بچے جبکہ نقرا صحیح معنوں میں نہیں پڑھ سکتے, مگر یہ آگے چل کے خود بیت کے منبر میں فائز ہونے والے ہیں, بولے یہ کامل ہے, ایک ولی کی نظر میں ان کو بیویا بنا دیا ہے, ایک ایسا علم و فاضل بنا دیا ہے, ان کی بارگاہ میں رہ کر آپ حافظ قرآن ہوئے, ایک اپنا پڑھنے کا ان کا انداز تھا. لوگ علامہ عبدالحمید کو لے جا کر تراوی پڑھاتے, تراوی یہ پڑھتے, آپ ان کی ارتدا میں سماعت کر گئے, ان کا ایک عجب انداز تھا, ایک نرالا انداز تھا, پورے پانی پت کی سرزمین پہ آپ کا شہرا ہو گیا. مولانا عبدالحمید 7 سال کی عمر میں حافظ قرآن ہو چکے ہیں, نماز تراوی پڑھا رہے ہیں, اللہ اکبر. انہیں شاہ ولایت کے آستانے پہ جب یہ بشارت دی گئی تھی شاہ حسین علی رحمۃ اللہ تعالی کو, آپ کی خدمت میں رہ کر نہ صرف حافظ ہوئے ہیں حضور قطب منارت, بلکہ 18 سال کی عمر مبارکہ میں عالم و فاضل بن جاتے ہیں, جملہ علوم ظاہری اور نقلیہ کو, علوم عقلیہ اور نقلیہ کو حاصل کر لیتے ہیں. عزیزان ملت اسلام, صرف 18 سال کی عمر میں عالم و فاضل بنتے ہیں, تمام علوم ظاہری علوم عقلیہ کو علوم نقلیہ کو حاصل کر لیتے ہیں. حضور شاہ ولایت اللہ کے ولی, فن فلت اور تجوید کے معاملے میں آپ کو سرچشمہ سمجھا جاتا, وہ بھی اللہ کے ولی اور بابا فرید گنجے شکر علیہ الرحمہ جن کی اولاد سے آپ ہیں وہ بھی اللہ کے ولی کے قابل. بابا فرید گنجے شکر علیہ الرحمۃ الرضوان نے ایک موقع پہ ارشاد فرمایا تھا, کن کے حوالے سے؟ حضور صاحب علی علاء الدین مخلوق علیہ الرحمۃ الرضوان کے حوالے سے. حضور صاحب علی جو بابا فرید الدین گنجے شکر کے رشتے میں پھانچے رکھتے ہیں, آپ بابو ہیں اور یہ پھانچے ہیں, نہ ان کی ولایت کا کوئی جواب, نہ ان کے علم کا کوئی جواب, اور نہ حضور صاحب گریری کی ولایت یا کوئی نظیر ملتی ہے, نہ کوئی جواب ملتا ہے. حضور صاحب گریری مخلوق علاء الدین علیہ رحمۃ الرضوان جن کی جلالت کا یہ عالم جس پہ نگاہ ڈالنے پہ اچھل کر حافظت ہو جاتا ہے, آپ نے علماء کی زبانی وارکہ سنا ہوگا, حضور صاحب گریری علیہ رحمۃ الرضوان جن کا مزار مبارک کلیم شریف کی سرزمین پہ ہے, مرجعِ خلائق بنا ہوا ہے. روایتوں میں آیا کہ حضور صابر بیا علیہ رحمۃ الرضوان 12 سال تک نگاہوں کو اوپر کیے ہوئے آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے آگے اس نظام میں 12 سال تک نہ کچھ کھایا ہے نہ پیا ہے. اللہ اکبر, اس نظام کی کیفیت آ رہی ہے,
और साबिर के लिए 12 साल तक गूढ़ की एक लकड़ी को पकड़ के गुजार दिया है। एक दो महीना नहीं, साल दो साल नहीं, 12 साल की एक अजीब मुद्दत होती है। इस अजीब मुद्दत में आपने खाने को गले को हाथ नहीं लगाया, कुछ खाया नहीं है, कुछ तनाउल नहीं किया है, कुछ नोश नहीं किया है, साल इंतजार की कैफियत डाली है, आसमान की तरफ चेहरा उठा रखा है, अल्लाह अकबर, ऐसी कैफियत डाली है। 12 साल तक कंटिन्यू लगातार इंतजार की हालत में रहकर गुड़ की लकड़ी आपके हाथों में है, कांटा बन चुके हैं, अल्लाह अकबर। मगर वली वही होता है जो खाता इसलिए नहीं है, शिकम सैर होने के लिए नहीं, वो अगर खाता भी है, वो पीता है कोई चीज तो नबी की सुन्नत को अदा करने के लिए, ताकि मुस्तफा के आले सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका अदा हो जाए। उनको खिलाता है पिलाता है तो उनको रब, उनका रब उन्हें खिलाता है उन्हें पिलाता है, वो इसलिए नहीं खाते हैं ताकि आसुदा हो जाए, मुस्तफा जाने रहमत की सुन्नत अदा हो जाए इसलिए वही खाते। वो मेरा भांजा जरूर है, मगर ऐसी जलाल की कैफियत आई होती
है, तुम्हें अंदाजा नहीं है। बड़ा बिंदा और बड़ा बिंदा की मंदिर में फाइल है। सारे अलाउद्दीन फौजुल मकूल का यही अलहिर रब्बा, उनका उनसे निगाह करना ये दुरुस्त नहीं है। बड़े जलाली बुजुर्ग है, मुझे मालूम है वो बड़ा बिंदा फला फल्ला की मंदिर पे फाइज है। लेकिन जब बहन ने इसरार किया निगाह के लिए, हुजूर बाबा फरीद गंजे शकर ने अपने लंबे जिगर का अपनी बेटी का आप निकल देते हैं, निगाह कर देते हैं। पहली शब है हुजूर साबिर किया है मखरूम अलाउद्दीन का यही है, और उनके और बाबा फरीद वीर गंजे शकर की शहजादी है अल्लाह अकबर उधरे और उसी में है अल्लाह अकबर। साबिर कह यही पहली शब है, शब जुबा है उधरे के अंदर कदम रखते हैं, पहली निगाह डाली है, तारीख बता दी है। वो दुल्हन जो सर संवर के अपने शबर नामदार के इंतजार में थी, मगर एक अल्लाह वाला वो ऐसे अजीज है जनरल कदर बुजुर्ग है अल्लाह अकबर। रूम में दाखिल होते हैं, अपनी पहली जलाली नजर डाली है और वो जल के खाकिस्तर हो जाती है। अजीजारे मिलते इस्लामिया शोहर नामदार के इंतजार में है, मगर अल्लाह का उनके अंदर वो ऐसे फना बिल्लाह और बका बिल्लाह की मंजिल पे फाइज थे, निगाहें नजर डाली है तो दुल्हन जल के खाकिस्तर हो जा रही है। बाबा फरीद ने कहा बहन से, ये देखो तुम्हारी जिद का रिजल्ट है, ये नतीजा है। मैंने मना किया था, मैं निकाह नहीं करना चाह रहा था, लेकिन तुम्हारे इशार पे तुम्हारे जिद करने की बुनियाद पे मैंने अपनी शहजादी का निकाह कर दिया। तुम्हारी जिद का ये रिजल्ट है, उसका नतीजा और असर है, जंग के खाकिस्तर हो गई। आप अंदाजा लगाओ मुसलमानों, कैसे शरीफ के जलसा जमीन पे आपका आस्थाने मुबारका है। कितने जलाली बुजुर्ग थे वो, 12 साल की सजा, 12 साल की मुद्दत तक घूड़े की लकड़ी पकड़े पकड़े हालवे इस्तेजाब में गुजार दिया है। न कुछ खाया है न पिया है, ऐसे भी अल्लाह के वली होते हैं जिस पे निगाह डाल देते हैं, जिसकी किस्मत को संभालना चाहते हैं। निगाह डाली है तो तकदीर बदलती है, तकदीर बदलती हुई नजर आती है। इसीलिए कहने वाले ने कहा, निगाहें वली में वो तासीर देखी, निगाहें वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तब्दील देखी। विलायत का सरचश्मा है, रूहानियत के ताजदार माने जाते हैं। यही वजह है पानीपत का इलाका बड़ा ही सरफेज इलाका माना जाता है। बड़े बड़े औलियाए इकराम आज भी तशरीफ फरमा हैं, अपनी अपनी मजारे मुबारक में आराम फरमा रहे हैं। अल्लाह अकबर। अलगर्ज मुसलमानों, बाबा शाह अली हुसैन रहमतुल्लाह तआला अलैह की निगरानी में, इनकी खिदमत में इनकी नशो नुमा होती रही, और 18 साल की उम्र मुबारक में जब अजीम आलिम फाजिल बन गए, जुमला उलूम अक़लिया और नक़लिया को हासिल कर लिया है, पूरे पानीपत की सरजमीन पे आपका शोहरा है। और एक जमाना ऐसा आता है बनारस वालों का मुकद्दस चमका है, उनकी तकदीर चमकाई है। जब बनारस की सरजमीन पे आप जाते हैं, अभी बनारस की सरजमीन पे आप हुजूर खुतबे बनारस तशरीफ नहीं ले गए हैं, मगर उधर पेशन गोई हो रही है। वहाँ पे जो खुतबे बनारस, वहाँ के जो कुतुब थे उस वक्त के हजरत अल्लामा रज़ा अली अलैहि रहमतुल इस्बा, जिन जो कुतबियत की मंदिर पे फारिश थे बनारस की सरजमीन पे, उन्होंने अहले बनारस को पेशन गोई कर दी थी कि मेरे बाद मेरे ही नगर पे मेरा नायक बनकर मेरा नायक मकाम बनकर कोई और नहीं आएगा। तो तुम वहाँ के पानीपत की सरजमीन से एक 18 साल का नौजवान मेरे ही नगर पे मेरे ही मकाम पर खड़े थे मेरे पोस्ट में, वो तुम बनकर आएगा, जो काम मैं कर रहा हूँ वही काम वो करेगा। 18 साल का नौजवान अब्दुल हलीम अब्दुल हमीद रहमतुल्लाह तआला अलैह के हवाले से आपने अल्लाह रज़ा अली अलैहि रहमतुल इस्बा, जो उस जमाने में जब आप पानीपत की सरजमीन पे थे, बनारस की सरजमीन पे, जो कुतुबिया की मंदिर पे फाइज थे, वो कोई और नहीं था अल्लामा रज़ा अली अलैहि रहमत थे, उन्होंने पेशन गोई कर दी थी। अल्लाह अकबर। अभी आप अहले बनारस की सरजमीन पे नहीं पहुंचे हैं, पेशन गोई शुरू हो गई है, मेरे बाद कौन आने वाला है। मगर आने से पहले एक मरतबा ऐसा हुआ, बिजली की गरज से एक बिजली गिरती है और वहां की दहनारा की मस्जिद के मीनारे पे गिरी, मीनारा शहीद हो गया, लोगों में कश्मकश की कैफियत पैदा हो गई। ये मस्जिद भी खुदा का घर है, बिजली भी खुदा की जानिब से नाजिल हुई है, आखिर ये कैसे हुआ, ये राज क्या है। उस खाने खुदा के उस मीनारे में बिजली को गिरना था, कहीं और भी गिर सकती
करते हैं, वक्त के कुतुब की बारगाह में अल्लाह रज़ा अली अलैहि रहमा की बारगाह में पहुंचते हैं, अपना अरिदा पेश किया, एक मामला समझने की कोशिश करते हैं। अल्लाह खुदबियत की मंजिल पे फाजिल है, मुझे मालूम नहीं, हमें मालूम नहीं हो रहा है। आखिर बिजली भी खुदा की जानिब से होती है, मस्जिद भी खुदा का घर है, ये बिजली गिरी तो गिरी, आखिर मीनारे पे क्यों गिरी, कहीं और भी गिर सकती थी, ये मामला जरा समझा दे, ये रात हमें नहीं समझ में आ रहा था। जितने भी लोग गए थे कश्मकश में पैदा हो पड़ गए कि शहर के अंदर कोई आने वाला बादशाह इस्लाम नहीं है जो रुसत होगा, और अगर कुतुब है तो इस वक्त आप कुतुब है, दुनिया की मंजिल में आप फाइज हो रहे हो हैं इस वक्त, इसका मतलब ये है कि आप रहमत फरमाने वाले हैं, आप कुछ फरमाने वाले हैं। तमाम लोगों की आंखें रंजीदा हो गई है, आंखों से आंसू जारी हो गए हैं, वक्त के कुतुब अल्लाह नज़ी आ रज़ा अली अली रब्बा ने फरमाया इतना कठिन था, आगे सावन भादों की तरह बरसने लगी है, आने वाले रो रहे हैं कह रहे हैं आप चले जाएंगे तो हमारा गुसाने हाल कौन होगा, हमारे मसाइल को कौन हल करेगा, यहाँ की कुतुबियत के कौन फायद होगा। उसी भरे मन में थे, उसी 18 साल नौजवान अब्दुल अल्लाह अबुल हबीब की तरफ इशारा फरमाया था, जो उस वक्त पानीपत की सरजमीन पे थे, अल्लाह तआली अलैहि रहमा जो जिनके बनारस की कुतुबियत पे है, बनारस कुतुबियत की मंजिल पे फाइज थे, बनारस की सरजमीन पे थे, आपने मिशन बोली फरमाई थी, मैं चला जाऊंगा मगर मेरी जगह पे कुतुब बनकर मेरे ही मकाम मरतबे मेरे होश पे अल्लाह अबुल हबीब आएगा। ये पेशन हो रही एक अल्लाह वाला ही जानता है वली का वली की शनासत, जो वली होता है वो वली को बखूबी पहचानता है। आपने पेशन बोली फरमाई, इधर उनका विसाल हुआ, उधर उनमें बनारस की आमद शहरे शहरे बनारस में होती है, अहले बनारस का मुकद्दर चमका, उनकी तकदीर का सितारा चमकाने लगा, एक वली जा रहा है तो दूसरा वली दूसरे वली की आमद आमद हो रही है, उसी मंदिर पे उसी मकामो ऐसे मस्जिद जहांगीर मदनपुरा हटिया मदनपुरा के लोग बड़ी खुश नसीब है जिन्हें यह सआदत हासिल हुई। अल्लामा अब्दुल हकीम हबीब खुतबे बनारस अलैहि रहमतुल रिजवान ताउल उसी मस्जिद में खिताबत और इमामत फरमाते रहे और नमाज तरावी भी रमजान शरीफ के मुकद्दस महीने में भी पढ़ाते। एक मौका ऐसा मौका आया नमाज तरावी भी पढ़ा रहे हैं इमामत भी फरमा रहे हैं, मगर बुजुर्गों का कहना है लोगों का कहना है कि अल्लामा अब्दुल हमीद अल्हिर रहमा कि तरावी पढ़ने का जो अंदाज था बड़ा ही निराला था, बड़ी दिलजमई से कसरत से लोग पहुंचते और आपकी इब्तदा भी नमाज तरावी अदा करते, मगर आज आलम क्या है नमाज तरावी पढ़ते हैं
चार रकात के बाद तरविया के लिए लुफाफा करते हैं, बैठते हैं, तस्वीर वगैरह पढ़ते हैं, दुआएं होती है। मगर हुजूर खुतबे बनारस का एक शानदार उनका निराला अनोखा अंदाज था। चार रकात में जितनी सूरतें पढ़ी होती, जितनी आयतों की तिलावत की होती, जब तरबिया के लिए वफा करते बैठते तो तस्वीर नहीं बल्कि इतना इल्म में हासिल था, जितनी आयतों को पढ़ा है चार रकात में, जितनी सूरह मुबारका की तिलावत की है, उसी तरह ये वफे में बैठ कर उसी आप तस्वीर में आकर सी अब अंदाजा फरमाओ ये करामत थी आपकी। नमाजें तरावीह में पढ़ा रहे हैं, दूसरी तरफ लोग और सामईन तस्वीरें कुरान के से भी फैजयाब हो रहे हैं, तस्वीरें कुरान भी फरमाते जा रहे हैं, लोग सुनते जा रहे हैं। ये आपकी अजीम करामत है, उसी मुख्तसर वक्त में जितनी आयतों को पढ़ाते जा रहे हैं आपके अंदर सारी आयतों की तस्वीर भी तैयार किया जा रहा है। अजीजा ने भी लते इस्लामी और जमाना आया अहले बनारस के लोग सआदतमंद है, खुश नसीबी है कि एक वली की बारगाह में हाजिरी देते, उनकी इब्तिदा में नमाज तरावी अदा करते और वहां पे हुजूर खुतबे बनारस रहमतुल्लाह ने जीत दीन के हवाले से जो खिदमतें की है, दीन की तहरीक और इशाअत के हवाले से जो खिदमत अंजाम दी है, उसे रहती दुनिया तक फरामोश नहीं किया जा सकता। अहले बनारस का हर फर्द जानता है उस जमाने में रहने वाले लोग जो बुरी दीन थे वो तकदीर थे। आप बजाकर तो बुरे न कर पाते थे, बड़ा इसरार होता तो मैं उसमें पढ़ा तस्करतुल हबीब पे, जब तक पानीपत की सरजमीन पे थे 20-25 लोगों को बुरी किया है, बड़े इसरार करते थे, बहुत वजीर हुए हैं तो बुरी फरमाते थे, और जब बनारस की सरजमीन पे गए हैं तो वहां मुश्किल 10-20 लोगों को बुरी फरमाया है। बजाकर आप बुरी न फरमाते थे, लेकिन आगे वाला जब जिक्र था इसरार करना उसका नाम आया तारीख में आसिम दारा नगरी दारा नगर का रहने वाला था आसिम, जिसने वहाबियत की बेल दाग डाली, उसने वहाबियत को फैलाया और उसे आसिम दारा नगरी ने हुजूर खुतबे बनारस की इल्म से वाकिफ था, वो जानता था, वो अल्लाह के वली ने वहाबियत की बुनियाद डाली और कई मरतबा ऐसा मौका आया इस्तिफा किया गया और उन्होंने आसिम दारा नगरी ने इसी मामले में हुजूर कुतुबे बनारस के हवाले से कुफ्र का हुजूर कुतुबे बनारस से रहमतुल इस्लाम ने उसी जब कुफ्र का फतवा लगाया तो अल्लाह की शान करीबी उसका कलम ऐसा शामिल हाल हुआ कि हुजूर कुतुबे बनारस को बनारस की सदरी में जब मुकदमा किया गया तो उस मुकदमे में आपको फतो कामयाबी हासिल हुई और आपने उस मुकदमे को जीता। अजीजा ने मिलते इस्लामी हुजूर कुतुबे बनारस से रहमतुल इस्लाम की वो जात है, तरावी पढ़ा रहे हैं, तफसीरे कुरान कर रहे हैं, लोग फैजियाब हो रहे हैं, आपकी इब्तिदा में नमाज पढ़ रहे हैं और आपकी मईयत पे ताउन उसी मस्जिद जहांगीरी में आप इबादत फरमाते रहे फरमाते रहे, मगर उसी बनारस की सदरी पे रहते हुए हुजूर कुतुबे बनारस ने अहले बनारस को एक मिजाज दिया है, एक जहन दिया है, जहां तुम्हारे दिलों में नहीं वहां पर पाई जाती है, मैं उसका कादरी दरी जाकर हूं उस इमाम अहमद अल्लाह वो फाजिल बरेली रहमत उस्मान जो उनके हम असर थे उनकी जमानत था आला हजरत फाजिल बरेली रहमत उस्मान का मुझे दिल आलम है, मगर मुझे दिल आलम की मोहब्बत हुजूर कुतुबे बनारस की किताबें सदा में पाई जा रही है, और हुजूर कुतुबे बनारस की किताबें की सदार में पाई जा रही है, और हुजूर कुतुबे बनारस का क्या मकाम वो मरतबा है, क्या इनकी इज्जत है, क्या इनका मरतबा है, हुजूर फाजिल बरेली की दिल में पाई जा रही है। आज फतावा रजविया मुसलमानों शाही है, आप देखें फतावा रजविया उठा कर जगह जगह आपको मिलेगा, इस किस्सा ऐसा मिलेगा जिसको मौलाना अबुल हमीद पानीपति के नाम से मिलता है, ये कौन था, यही हुजूर कुतुबे बनारस है जो बार बार इस किस्सा कर रहे हैं, अपने इल्म की बुनियाद पे लोगों के मसाइल को हल करते, इस किस्सा कर फतवा देते, मगर जब तक इमाम अहमद अल्लाह की निगाह तस्दीक की नहीं पड़ जाती थी, इन्हें तसल्ली नहीं हासिल होती थी, तसल्ली नहीं हासिल होती थी, जब इमाम अहमद अल्लाह की बारगाह पे वो इस किस्सा जाता और इनकी तसल्ली इनकी नजर पड़ जाती तस्दीक की, तब हुजूर कुतुबे बनारस को इत्मीनान हासिल होता था। और उससे मुकद्दस
حضرت اعلی حضرت حضور قطب منار سید رحمت الرضوان کے دل میں مجدد اعظم فضل بلے رحمت الرضوان کی عظمت تھی، ان کی رفت، ان کی بلندی، ان کا وقار تھا، مگر اور آپ اندازہ لگائے تذکرۃ الحمید میں ہے کہ حضور قطب بنارس جمعہ قریب ہے، نماز جمعہ کے لیے آپ تشریف لے جا رہے ہیں، حاضرین بیٹھے ہیں، انتظار ہو رہا ہے، اس پہ لکھا کہ آپ نے مسجد کے اندر اپنا دایاں پاؤں رکھا، بایاں قدم ابھی باہر ہی ہے، اتنے میں ڈاکیا آیا، ایک نامہ دیا، ایک لیٹر اوپر دیا، لیٹر کو اسی حالت پہ مسجد کے اندر داہنا قدم ہے، بایاں قدم مسجد کے باہر ہے، جو جانے کا طریقہ شریعت نے بتایا ہے اس پہ عمل پیرا ہے، ابھی اندر نہیں گئے ہیں، داہنا قدم پیچھے نہیں لا رہے ہیں، اسی حالت پہ رہتے ہوئے اس نامے کو پھاڑا ہے اور اسے دیکھا ہے، مطالعہ کیا، اسے پڑھا ہے، یہ کس کی طرف سے تھا، سامعین انتظار کر رہے ہیں، حاضرین دیکھ رہے ہیں، حضور علامہ عبدالحمید اسی حالت میں تاکیہ نے جب خط دیا ہے اسے پڑھ بھی لیا ہے، اور اس زمانے میں جب کوئی سنتا آتا تھا تو جوابی کارڈ بھی ساتھ میں لگا ہوتا تھا، آج تو موبائل کا زمانہ ہے، اس میں سے ساری باتیں حل کر لی جاتی ہیں، مگر جوابی لفافہ اور کارڈ اسی کے ساتھ میں چسپا ہوا کرتا تھا، علامہ عبدالحمید نے اس حصے کو پڑھا ہے، سوال کو پڑھا ہے، اور اسی حالت میں رہتے ہوئے جواب کو کارڈ کو پڑھا ہے، جواب بھی لکھنا شروع کر دیا ہے، جواب لکھ دیا ہے، یہ نازمت ہے امام احمد رضا کی کے دل میں ان کی بارگاہ میں حضور
बेपनाह सी अल्लाह अकबर जहां इनको ताल्लुक है उस तहरीर से, इसलिए बनारस की सदरी पे रहते हुए अल हुजूर को बेपनाह से अहले बनारस को ये मिजाज दिया था, ये जिक्र दिया था और हर तहरीर की तहरीर को अपने हाथों में रखा, वहां के फैसले को आखिरी फैसला माना, कहीं इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है, जो मेरा है वही इमाम अहमद अल्लाह का है, जो इमाम अहमद अल्लाह का अकीदत मंद है उसी की दिल में मेरी भी मोहब्बत होगी। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया उस जमाने में हुजूर कुतुब मीनार ने लोगों को मिजाज दिया कि तहरीर शरीफ की तहरीर को अपने हाथों में रखना, वहां के फैसले को आखिरी फैसला मानना, तुम्हें कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, सरगर्दा होने की जरूरत नहीं है, इनकी अजमत इनके दिल में पाई जा रही है और हुजूर कुतुब मीनार की अजमत पाया अहमियत उनके दिल में पाई जा रही है। किसी को हुजूर फाजिल फरीदी ने भी फजले औलाना नहीं लिखा, मगर ये कुतुबे बनारस की शान है, उनका मकाम व मर्तबा है, जिसके बारे में हुजूर फाजिल फरीदी न सिर्फ मौलाना लिखते हैं बल्कि बिल फजले औलाना मरातिब में रूहानियत में कराम के एतबार से विनायत के एतबार से इनको फजल के एतबार से आगे की सारी मुझसे बेहतर सुभान अल्लाह से जाने में रहे इस्लामी। ये हमारे लिए सआदत की बात है कि आज दो शवाल मुकर्रम जहां उस सरजमीन पे बड़े ही उसको इंतजाम के साथ हुजूर कुतुब बनारस का उसे मुकद्दस बनाया जा रहा है, आज इस सरजमीन पे ये हमारे लिए कुछ नसीबी है कि हम उनकी बारगाह में खिराज अकीदत पेश करने के लिए हाजिर आए। अल्लाह तबारक व तआला हुजूर कुतुब बनारस की फुयूज व बरकात हमारे घरों में जारी वसाती फरमाए, उनके फुयूज व बरकात से अल्लाह तबारक व तआला हमें मालामाल फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।